हरी थोड़ा और मंगवाइए और अच्छे से खाइए, आज कमजोरी का बहाना नहीं चलेगा। ईट बेटर एंड परफॉर्म बेटर। क्या बकवास कर रही हैं आप यार, आगे आइए और सुपर चैट दिखाइएगा, और भी कुछ सुपर चैट दिखा दीजिएगा। यहाँ पर अब बाटलेट आ चुके हैं, पहले ओवर में 8 रन दिए थे। सुश मेरे क्रश, हनी लेट्स अस सेलिब्रेट दिस वर्ल्ड कप विन। कल फिर कैंडल लाइट डिनर पे चलते हैं, फाइन डाइन पे विद गुड शैंपेन। उसके बाद आप मुझे कैंडल दिखा, क्या खैर वैसे धोनी साहब का अभी तक कुछ नहीं आया है। यार आप उनके पीछे मैंने देखा था यार कि कुछ कहीं पे धोनी साहब का आगे धोनी का नहीं आया, छोड़ दे उनका, वो वर्ल्ड कप विनर थोड़ी किसी का। मिर्जा बोल रहे हैं कौन बनेगा डैश 4 करोड़ का सवाल। हिंदुस्तान की ऐसी जीत पर पड़ोसियों को क्या बोला जाए? ऑप्शन ए पाक लूजर, बी भिखारिस्तान, सी इज्जत को बैंक का लर्न। क्या बकवास कर रहे हैं आप यार, कुछ भी बोले जा रहे हैं आप। आगे आइए यार, कैसे बहाने से आप जो है गालियां दे रहे हैं।